ओ भाई, ओ भाई, पिछले 2 घंटे से कराटे मार रहा है तू यार। ओ हेलो। ओ भाई यार बस कर यार, हिप्पो जैसा मुंह खोल के कराटे मार रहा है तू यार। कल अगर ऑफिस मिस हुआ ना मेरा तेरी वजह से तो देख लेना भाई, सारी रात जानवरों की तरह खां खां। ओ भाई, तू सबसे लेट सोया कर, पहले हमें सोने दिया कर यार, नहीं तो तू सारी रात जगराता करता है। नहीं मारता हूँ कराटे, नहीं मारता हूँ कराटे, रिकॉर्डिंग दिखाऊं तेरी? बेवकूफ। ओ, अभी 1 मिनट हुआ है तेरे को जगाए हुए यार, पता नहीं तेरी बीवी तेरे को कैसे झेल लेगी। ओ भाई, उस कमरे तक आ रही है तेरी आवाज, सुनाई दे रहा है? भाई इन सर्दियों में तो तूने रिकॉर्ड तोड़ दिए कराटे के, भगवान करे तेरे को लाड़ी भी ऐसी मिले।